बहन बिजली, आज इतना घबराए हुए क्यों है? बात क्या है? बताऊं क्या तुम्हें भैया जब याद आती है उनकी तो पता अरे बहन बिजली, किसकी याद में तेरी आंखों से आंसू बह रहे हैं? भैया एक बात कहूं, बोलिए। आपने कभी फांसी देखा कि नहीं देखा? फांसी? अपने जीवन में आज तक मैंने कभी फांसी नहीं देखा बहन। भैया आप सेनापति करण को जानती है ना? सेनापति करण सिंह को? हाँ हाँ, मैं चित्रा जानता हूँ। भैया मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ। क्या? अगर उनको कुछ हो जाएगा तो मैं क्या करूँगी? सेनापति करण से तो मोहब्बत करती है हाँ उनकी फांसी और होने कल वाली है। रात दरबार में उसकी फांसी होने वाली है। अरे बहन बिजली, वो तेरा सुहाग है। तेरे भाई के जीते जी तेरे सुहाग की कभी फांसी नहीं होगी। भैया तू चिंता मत कर, मैं इसी वक्त रात दरबार जाता हूँ और तेरे सुहाग को बचाकर तेरे सामने लेकर आता हूँ। तुम दोनों की बात हमने सुन लिया है। पिताजी, चिंता मत करो, चलो इसी वक्त चलते हैं दरबार। आइए हम लोग इसी वक्त रात दरबार पहुंचते हैं और सेनापति करण की फांसी कदाप नहीं होने देंगे। बहन तू झोपड़ी में रहना कर, घूमने मत जाना। मां हम लोग चलते। आइए पिता, चलिए। द्वारपाल, मैं क्या देख रहा हूँ सामने से? जैसे कोई सपेरा आ रहा है। आओ आओ सपेरा। ठाकुर साहब, हम सपेरे लोग हैं। सोचा चलो रात दरबार में अपने बेल की मधुर आवाज सुनाए इस याद के हाथों से। तू बताता हम सब जना हुए, हम यानी तरबूज बेचे। राम कुमार, आज टेंशन हो गया है, दिमाग काम नहीं कर रहा है। तो बीन की आवाज सुनाएंगे तो कुछ दिमाग हल्का हो जाएगा। ठाकुर साहब, हम लोग आपका नाम सुन के यहाँ पर आए हुए हैं। हाँ हाँ, बहुत दूर से आए हुए हैं। जब आप बेल की आवाज सुनना चाहते हैं तो हम जरूर सुनाएंगे। क्या कहा? बीन से सर्फ की फुफकार आ रही है। जी रही है ना बेटा, हमें हमें विश्वास रही। ये राजमहल है, साफ पानी कोई सवाल नहीं। अरे पिताजी, सर्प कहीं भी आ सकता है। राजमहल हो या झोपड़ी हो, कहीं भी सर्प आ सकता है। आप
विश्वास कीजिए। सांप आ सकता है या भगवान, इसका मतलब कि जो सांप मैंने खरीदा था वो सांप अभी महल में है। अगर मैं इन सपेरे से बता देता हूं तो सांप पकड़ा जाएगा, मेरी जान को खतरा नहीं होगा। बाबा जी, मैं कुछ कहना चाहता हूं। कहना क्या चाहते हैं, बोलिए। एक सपेरे से था सर्प मैंने लिया, सर्प मैंने लिया, सांप 10वां के मारा हूं युवराज को। जल्द से सांप को तुम पकड़ लीजिए, काफी इनाम पाओगे दरबार में। क्या कहा, क्या? बाबा जी, एक सर्प से युवराज को आपने डसवाया। हाँ हाँ हाँ, एक और सर्प वो सर्प इसी राजमहल में है। इसी राजमहल में है, सर्प पकड़ लो। अरे आप ठहरो ठहरो ठहरो, आप घबराए मत, हम सपेरे लोग हैं। अभी मैं सर्प को बीन बजाकर तुरंत पकड़ लेते हैं। अरे यहाँ नहीं आएगा, हम लोग हैं ना। बाबा जी, क्या? ये तुम सर को पकड़ लोगी तो मैं, अभी तक तुम लोगों ने फांसी नहीं देखा होगा। अरे नहीं नहीं, कभी नहीं। हाँ, नहीं देखा है। ले आ सेनापति करण सिंह को, सेनापति करण सिंह को ले आ और आज उसे दार पे चढ़ा दे। ले आ। अरे वो मेरे दरबार का सेनापति था। लेकिन ठाकुर साहब, तुम उसे कैसे जानते हो? मैं जानता हूँ, एक बार यहाँ पर आया था, हाँ, तो वो बहुत बदतमीज है, मेरी बेल भी तोड़ दिया था। मैं तो देखा अभी ये बेल अभी टूटी हुई, अभी ठीक नहीं हुई, अभी ठीक नहीं, अभी नहीं ठीक किया। घबराओ नहीं, अभी सेनापति करण को बुलवाते हैं, उसे खूब मारना। ठहरिए ठहरिए ठाकुर साहब, जब आप फांसी करवाना तो हम लोग देखने जरूर रात दरबार में आएंगे। हाँ। जेल में नहीं है। क्या क्या? सेनापति करण सेनापति करण जेल से फरार हो गए। घबराओ नहीं बाबा जी, हम सूरतगढ़ रियासत की सीमा सील करवा देंगे। क्यों नहीं? अंदर के आदमी अंदर रहेंगे, बाहर के आदमी बाहर। ऐसे जी, तुम्हें जाना होगा, चले जाना, सीमा सील हो जाएगी, निकलने नहीं पाओगी। तो मैं उसकी फांसी दिलवाऊंगा। जरूर, जरूर। आप लोगों को जरूर बुलाऊंगा। हम लोग जरूर आएंगे। लेकिन सांप पकड़ लो बाबा। अरे जरूर। राम कुमार, मुझे एक शक हो रहा है। शक का है, बात है, कहीं ये कोई गुप्तचर तो नहीं थे? हमें लागे ना है। मैंने अपना भेष सारा बता दिया है? चलो देखते हैं साला कहां तक जाएगा। मिल जाए तो गोली मार दो दोनों। आओ चलो। मेरे धर्म के पिता सेनापति करण सिंह जेल से फरार हो गया, वो तो निकल चुका। और मैं अपनी बहन बिजली को वचन देकर आया हूँ कि जब तक करण सिंह को ढूंढ कर नहीं लाऊंगा तब तक मैं अपनी सूरत नहीं दिखाऊंगा। क्या तुम जाओगे? आप आपस झोपड़ी जाएं, मैं चलता हूँ सेनापति करण की तलाश में। ठीक है, जाइए, लेकिन होशियारी से काम करना। भैया, हाँ बहन। आज से मेरे जीने का एक ही मकसद है, वो कौन सिर्फ दुर्जन सिंह को मिटाना। जब तक दुर्जन सिंह को मिटाना था, तब तक मेरे पिता की आत्मा को शांति नहीं मिलेगी। चलो
इसी वक्त हम सूरतगढ़ या सत्ता चढ़ाई कर देते हैं और दुर्जन सिंह को इस दुनिया से मिटा देते हैं। चलो, चलो। मैं चलता हूँ सेनापतिकरण की तलाश में। जब तक मैं उन्हें ढूंढ नहीं लूंगा तब तक मैं वापस झोपड़ी रह जाऊंगा, क्योंकि मैं अपनी बहन बिजली से वादा करके आया हूँ कि मैं तेरे स्वास्थ्य को बचाऊंगा, वह ढूंढ कर तेरे सामने लेकर आऊंगा। मैं चलता हूँ सेनापतिकरण की तलाश में। गौर फरमाइएगा साथियों, इधर काजल व सेनापतिकरण सिंह डाकू बनकर जा रहे हैं, डाकू बनकर जा रहे हैं। उधर महाराज प्यासे हो गए हैं, मंदिर की तरफ जा रहे हैं। भैया अचानक हमें चलते चलते प्यास लग चुकी, लेकिन इस भीखारों में पानी का आवश्यकता है भैया। जी यही तो मैं कहना चाहता हूँ, इस बेहाल जंगल में कहीं पानी नहीं दिखा रहा। हाँ, उस पहाड़ी के ऊपर देख एक मंदिर है, और उसी मंदिर पे चलते हैं, शायद हमें तुम्हें पानी वहीं मिल जाए। भैया चलो इस वक्त हम उस मंदिर चलते हैं। आओ। भूख के मारे हमारा, भूख के मारे हमारा दम लबों पे आ रहा। भूख के मारे हमारा दम लबों पे आ रहा। ऐ मुसाफिर उस खिला दो क्या हमारा जा रहा। एक हफ्ते हो गया कोई इधर आ जा नहीं, एक हफ्ते हो गया कोई इधर आ जा नहीं। प्रभु क्यों प्रभु हे संकटी हमारा ना निवारा। अरे लो बाबा पानी पियो। भैया हाँ बहन, पहले आप पानी तो लाए। मिला रहा हूँ बहन। अच्छा भैया आप बोलिए, मैं पानी लेकर आती हूँ, आप बोलिए। अरे लो बाबा पानी पियो, हर दिल को मिले आराम है। लो बाबा पानी पियो, हर दिल को मिले आराम है। हर पानी पी कर तुम गवा, करके बाबा तुम करो बिजी काम है। यहाँ पर घोर अंधेरा है, कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है। जो चिराग मंदिर में रखा है ये चिराग जला दो, उजाला हो जाएगा और मैं पानी पी लूंगा। भैया देखिए, बाबा जी कह रहे हैं कि मंदिर के अंदर चिराग रखा है, अंधेरा है, इसलिए ये पानी नहीं पी सकते। चलो आप चिंता मत करें, मैं मंदिर में जो चिराग रखा है इस चिराग को जलाती हूँ। हाँ, उसके बाद उजाला हो जाए तुम बाबा जी को पानी पिला दीजिए। बहुत अच्छी बात बहन। ठीक है। हेलो
देने का मुकाम है साथियों। काजल काजल जैसे चिराग जलाती है, इतने में जिंद बादशाह प्रकट हो जाते हैं। भैया मैंने क्या देखा कि मंदिर के अंदर चिराग और ये चिराग जलते ही ऐसा भयानक शैतान, ये मैंने क्या देखा भैया? ये क्या है? बहन, यही बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही। गौर फरमाइएगा, सेनापति करण को वो तांत्रिक वाली बात याद आती है। तांत्रिक ने बताया था कि सोनगिर पहाड़ी में एक खो है, खो में विशाल मंदिर, मंदिर पर एक जादू का चिराग व जादू का रखे है। चिराग जलाने से जिंद प्रकट होता है। सेनापति करण अब काजल से देखो क्या कहते हैं।